इसका साउंड बार है, इसका प्रॉब्लम है इसका जो बैटरी है पहले से बैटरी ख़राब है। मैंने 10 मिनट 15 मिनट चल कर बंद हो जाता। कस्टमर ने बोला और एक बैटरी लगा दो, तो मैंने इंस्टॉल कर दिया एक नया बैटरी 1200 mAh की बैटरी। अब 3 से अढ़ाई घंटा 3 घंटे चलेगा। ठीक है, इंस्टॉल कर दिया हो, देखिए कैसे किया है। तो एक बार ऑन करके देखा थे इसको, देखिए बढ़िया है। अब फिटिंग करके इसको बैक पैनल लगा के सामने का नेट लगा के कस्टमर को दे देंगे।